अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल है आप लोगों के। उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे और मैं भी खैरियत से हूँ। आज हम बना रहे हैं चिकन कबाब बना रहे हैं। जो हमने इसमें कोयले का धुआं देना है, उससे इतना टेस्टी, इतने मज़े के लगते हैं। जो तमाम मसाले मैं इसमें ऐड करूँगी वो तमाम घर के मसाले, कोई भी बाज़ारी मसाला नहीं है। इससे बनाइएगा और मुझे बताइएगा। चलिए हम शुरू करते हैं, आपको बताते हैं कि कैसे हमने बनाने। जैसा कि अभी मैंने आपको बताया है, हम बना रहे हैं चिकन के कबाब। और ये मैंने हाफ़ kg यानी चिकन लिया है। इसकी मैंने छोटी छोटी बोटियाँ कर ली हैं। इसे हम चॉपर में डालेंगे। और मैंने 3 से 4 लहसुन के जवे लिए हैं। 2 मैंने मिर्चें ली थी, इनको मैंने छोटा छोटा काट लिया है। 1 प्याज लेके मैंने रफली काट ली है। और छोटा सा 1 इंच का अदरक का टुकड़ा लिया है। आधा लीमू लिया है इसमें हमने। और कुटी हुई मिर्च हाफ़ चम्मच ली है। हाफ से यानी चौथाई हिस्सा मैंने सुरख मिर्च पिसी हुई ली है। और मैंने सुरख यानी सूखा धनिया और ज़ीरा को मैंने अच्छी तरह भून के इन्हें कूट लिया है मोटा मोटा। और नमक हस्बे जायका। और काली मिर्च मैंने थोड़ी सी ली है, यानी चाय का हाफ़ चम्मच मैंने गरम मसाला लिया है। और ये सब चीज़ों को हम चॉपर में पहले डालेंगे और फिर इन्हें हम पीस कर आपको दिखाएंगे। ये देखिएगा, मैंने चिकन इसके अंदर डाल लिया। चिकन के बाद हमने ये तमाम चीज़ें इसमें डालनी है। ये देखिएगा, प्याज हो गई, और ये हमारी हरी मिर्च, ये लहसुन और ये अदरक हो गई है। इसमें हमने सारे मसाले ऐसे ही इसमें डालने। ये मिर्चें हो गई हमारी। और ये नमक मैंने हाफ़ चम्मच लिया है। हस्बे जायका आप जितना चाहे डाल सकते हैं, कम ज़्यादा आपको जैसे पसंद हो। और ये मैंने सूखा धनिया यानी साबुत को दरदरा कूट लिया है। और ज़ीरे को दोनों भून के डाले मैंने। और ये मैंने मिर्चें काली ली हैं। और हाफ़ मैंने लीमू निचोड़ना इसके अंदर। और इसको मैं अभी पीस के आपको इसकी बना कर दिखाती हूँ कबाब। ये देखिए मैंने ली है, अभी मैं ग्राइंडर कर पीस के लाती हूँ। ये देखिएगा, मैंने सारा चॉपर में इसे पीस लिया है। अभी मैं बॉल में आपको डाल कर दिखाती हूँ। ये देखिए, मैंने सारा बॉल में डाल लिया। और इसके ऊपर अब अपने कोयले का धुआं देना है, तो मैं अभी आपको दिखाती हूँ। इस पर थोड़ा सा अपने ऑयल डालना है और इसको कवर कर देना 5 मिनट के लिए। ये देखिए, और इसको हम निकालते, फिर इसको 5 मिनट के लिए कवर कर देते हैं। ये देखिए, माशाल्लाह से बहुत प्यारे इसमें हो गए। और मैं अभी आपको बना कर दिखाती हूँ। ऑयल हमने थोड़ा सा हाथ पे ऑयल लगा लेना है ऐसे। और ऑयल लगा के हमने ऐसे इसे सीख ले लीजिएगा, या आपके पास कोई भी पैंसीन हो, कुछ भी हो, आप ऐसे इसमें सीख में पिरोकर, हमने बहुत बड़े नहीं बनाने, ऐसे हमने तमाम कबाब तैयार कर लेने। और बहुत मज़े के, बहुत टेस्टी लगते हैं। आप प्लीज़ ज़रूर बना के देखिएगा। और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल लाइक का बटन दबाइएगा। दुआ में मुझे ज़रूर याद रखिएगा। ऐसे हमने तमाम कबाब, ये देखिएगा, ऐसे हमने बनाकर तैयार कर लेने। फिर मैं आपको फ्राई कर दिखाती हूँ। ये देखिएगा, तमाम मैंने कबाब ऐसे बनाकर तैयार कर लिए हैं। और पैन में मैंने ऑयल रख दिया गर्म होने के लिए। अब हम इसे फ्राई करते हैं। माशाल्लाह से बहुत प्यारे बने, बहुत प्यारी खुशबू आ रही है। चलिए हम आपको फ्राई कर दिखाते हैं। हमने डीप फ्राई करने हैं, फ्राई बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं डालना इसमें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐसे आराम से प्यार से डालिएगा ऐसे। और आँच भी हल्की रखिएगा, क्योंकि कच्चा कीमा होता है ना, तो हमने इसको हल्की हल्की आँच पे ही फ्राई करने। चलिए, बाकी मैं बाद में डाल देती हूँ ताकि हमारे आराम से हो सके और छूटे ना। ये देखिएगा, हमने साइड पलटी और हमारे होने पकने शुरू हो गए। ये देखिएगा, ऐसे हमने तमाम को पलटेंगे और ऐसे हमारे फ्राई हो जाएंगे। ये हल्की हल्की आँच पे आपने 3 से 4 मिनट के बाद पलटना है ताकि टूटे ना ये।
ये देखिएगा तमाम कबाब हमारे फ्राई हो चुके हैं और अब हम इन्हें निकाल कर आपको दिखाते हैं। देखिएगा कितना माशाल्लाह खूबसूरत कलर आया और बहुत यम्मी लग रहे हैं, बहुत मज़े के लग रहे हैं। अभी मैं आपको निकाल कर दिखाती हूँ। ये देखिएगा मैंने तमाम कबाब निकाल लिए हैं। अब इसे हमने खाली पैन के अंदर इसके कलर लाने के लिए और डालना है और हमने हल्का सा पानी का छींटा देना है इसके ऊपर और कबाब हमारे बहुत अच्छे और बहुत मज़े के बनेंगे। ऐसे ये देखिएगा माशाल्लाह कितने खूबसूरत कलर आ चुके हैं और हमारे ये कबाब बहुत प्यारे, बहुत मज़े के यम्मी रेडी हो चुके हैं। अभी मैं डिश में आपको डालकर दिखाती हूँ और देखिएगा कि कितना खूबसूरत कलर आया है इन पे। ऐसे ही आपने आँच को तेज़ रख के पैन में घुमा घुमा के करना है कि ताकि ऑयल भी इसका ख़त्म हो और बहुत जूसी, बहुत मज़े के बने हैं। चलिए मैं अभी आपको डिश में डाल कर दिखाती हूँ। ये देखिएगा हमारे सीख कबाब कितने मज़े के, कितने अच्छे तैयार हुए हैं और इमली की चटनी मैंने इसके साथ बनाई है। इसकी मैंने रेसिपी डाली हुई आपको मिल जाएगी। इमली की खट्टी मीठी चटनी बनाई है कबाब के साथ और ये बहुत जूसी, बहुत मज़े के बनते हैं। देखने में भी खूबसूरत लगते हैं और खाने में भी बहुत मज़े के लगते हैं। मैं आपको एक तोड़कर भी दिखाती हूँ। ये देखिएगा ज़रा अंदर से माशाल्लाह से, ये देखिएगा इसकी लुक कितनी ज़बरदस्त आई है, कितने मज़े के लग रहे हैं। और आप भी प्लीज़ ज़रूर बनाइएगा और मुझे बताइएगा। मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल लाइक का बटन दबाइएगा और दुआओं में मुझे ज़रूर याद रखिएगा। सुल्ताना अज़ीज़ आपसे इजाज़त चाहती है। अल्लाह निगहबान।